हेलो मेरे प्यारे बाबू, आपका फ़ोन आया है। प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और अपनी जान से बातें करें। बाबू, आपका जान का फ़ोन आया है। प्लीज़ टाइम निकाल कर अपने बाबू से बात करो, अपनी जान से बात करो। बाबू, आपका फ़ोन कब से बज रहा है? प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बाबू, प्लीज़ पिक अप द कॉल। बहुत देरी से आपकी फ़ोन बज रही है। प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज़ पिक अप द